नमस्कार, एक बार फिर हाजिर हूँ आपके लिए कुछ काम की जानकारियाँ लेकर आपके अपने चैनल सच्चिदानंद योग पर। सर्दियाँ आते ही हम में से ज़्यादातर लोगों को कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जैसे कि जोड़ों में दर्द रहना, शरीर में कंपकपी का बढ़ना, सर्दी, खांसी, त्वचा का जगह जगह से फटना वगैरह वगैरह। ऐसे में एक आम समस्या कई लोगों को हो जाती है जिसे अनदेखा नहीं किया जा सकता। वो है बार बार यूरिन पास करना या बार बार मूत्र त्याग के लिए जाना। ये समस्या वैसे तो किसी को भी हो सकती है, लेकिन बच्चों और बुजुर्गों में इस समस्या का इन दिनों बढ़ना आम बात है। तो इसके लिए आयुर्वेद के ग्रंथों में तिल के बारे में बहुत ही विस्तार से बताया गया है कि तिल को भूनकर, कूटकर या किसी भी माध्यम से खाया जाए तो शरीर में मूत्र की मात्रा कम हो जाती है और बार बार मूत्र त्याग की समस्या से आराम मिलने लगता है बहुत जल्द। इसके अलावा तिल के कई गुण और भी बताए गए हैं, जैसे कि ये त्वचा के लिए काफ़ी फायदेमंद है। तिल के तेल की मालिश से शरीर को बहुत से फायदे मिल सकते हैं और इसके रोजाना के सेवन से शरीर में बल और बुद्धि बढ़ती है और शरीर को गर्मी मिलती है। इसके बारे में यहाँ तक लिखा गया है कि सभी तेलों में तिल का तेल मुख्य है, बहुत खास है, क्योंकि तेल शब्द की उत्पत्ति ही तिल से हुई है। क्योंकि तिल के अंदर शुद्ध तेल पाया जाता है, जिसका एक गुण ये भी होता है कि ये जल्दी फैल जाता है और बहुत सूक्ष्म है, यानी काफ़ी बारीक होता है, जो शरीर के अंदर पहुंचकर सभी अंगों में और बारीक से बारीक जगहों में जाकर अपना असर दिखाता है। जैसे कि पुरीश, यानी जो बड़ी आंत में मल जमा रहता है, उसको बांधकर अच्छे से बाहर निकलने में मदद करता है और कब्ज होने नहीं देता, जिससे कि फिर अर्थराइटिस के रोगी को भी आराम मिलता है। जिन लोगों को घुटना दर्द की समस्या हो, उन्हें खाना खाने के बाद तिल में गुड़ मिलाकर ज़रूर खाना चाहिए। काले तिल मिल जाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि काले तिल में गुणवत्ता सफ़ेद तिल से ज़्यादा होती है। क्योंकि तिल क्षारीय भी है, यानी एल्कलाइन है, तो मोटापे को कम करने के लिए भी उपयोगी है। खाने के बाद सौंफ की जगह तिल जरूर खाएं। साथ ही मोटापे से परेशान लोगों को क्षारीय पदार्थों में खासकर नवंबर से फरवरी तक तिल, मूंगफली और गुड़ जरूर खाना चाहिए। मूंगफली और तिल से मिलने वाला तेल शरीर में HDL यानी अच्छा कोलेस्ट्रॉल बढ़ाता है, इसलिए इससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। मोटापा शरीर में VLDL या LDL यानी जो बुरा कोलेस्ट्रॉल बढ़ने से होता है। तिल और मूंगफली के सेवन से HDL बढ़ेगा और LDL या VLDL कम होने लगेगा, जिससे मोटापे के साथ साथ अस्थमा, हार्ट अटैक जैसी बीमारियों का खतरा भी खत्म हो जाएगा। और आखिर में एक ज़बरदस्त फ़ायदा और, तिल और गुड़ में ज़्यादातर गुण समान एक जैसे हैं, इसलिए सर्दियों के दिनों में तिल, मूंगफली और गुड़ खाने से कफ भी संतुलित रहेगा। अब जब आपको आज इतने फ़ायदों का पता चला है, तो एक छोटी सी सावधानी का ध्यान भी ज़रूर रखें, क्योंकि आयुर्वेद में सावधानी का महत्व इलाज से कई ज़्यादा है। जिन लोगों को काफ़ी अधिक पित्त की समस्याएं हों, जैसे गर्मी ज़्यादा लगना, बहुत जल्दी पसीना आना या फोड़े फुंसी की शिकायत रहना, उन्हें इन तीनों का सेवन बहुत कम मात्रा में या कभी कभी ही करना है। और जिन्हें कफ की काफ़ी पुरानी या ज़्यादा समस्या हो, जैसे नज़ला, जुकाम, शरीर में आलसपन या पाचन तंत्र का कमज़ोर रहना, वो लोग तिल को और मूंगफली को कभी अकेले ना खाएं, हमेशा गुड़ के साथ ही खाएं, तो कोई समस्या नहीं होगी। इसलिए इन दिनों इन तीनों का सेवन ज़रूर करें और पाएं अनेकों फ़ायदे। अगर आपका कोई सवाल हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए जय सच्चिदानंद।